Just looking like a wow! ये क्या है? एबेटू स्टार्ट है हमरो जर्नी चाउलभजा वाटरफॉल माने गाड़ी से रखिले चल चली आसिले पाखा 1 किलोमीटर पाखा बाकी एठी आसिला परे एठू पानी स्टार्ट काइना एबे शीत दिन है पानी पळे गलानी तो आपण देखन तो लुकिंग तो माय पूरा आदिम मनीष देख कि होउचंती रे भाई एगुडा Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give. संतोष केते किलोमीटर अछि कि रे? वर्तमान आम माउंटेन एवरेस्ट टिके माने से भाई देखा जगार अच्छे माने ए जो प्लेसटा एटा दुटा पहाड़ मझी अच्छे माने मझी जो झरना है अलग अलग पहाड़ से मझी आम अधार झुलिक अच्छे आपण मैंने हाइट देखिए जापारे पाखापाखि 2 किलोमीटर खंडे आम चलिक आइले ऊपर को मुंड घुरौची बांड घुरौची मुंड घुरौची मोट रेस्ट नौची शाला गुड़ा घिनिकी पळी आछन सुई जाई एई पिछाई दियो देखि जीवो एडी बाघ धरिया ପାଇଁ कराई छी एडी गोटे काठ पुल कराई छी ओहो वाओ सो ब्यूटीफुल एडी गोटे काठ पुल होई छी या ऊपर के चल चली के जाउ छे खागो तमे एई की जाछो भाई हमें उठी गले ऊपर को एडी तो फाइनली जो बाहुबली से प्रजापति उड़ा सीन आम ये शूटिंग होता है खाली देखो पछरे क्या प्रजापति उड़ू तो मुझे डेहिमी गोटे जगह अच्छे धरिक उठे पड़ो बहुत डिफिकल्ट जगह पूरा एडवेंचर से भाई मैंने रोसे कर चलो मारी चल से ऊपर को जा गोटे जगह देखो ना पूरा साइड झुली झुली जाऊँ मैंने पूरा टिके टिके जगह
ଟିକେ ଅନ୍ୟମନସ୍କ ପଡ଼ିଯିବେ ବୁଝିପାରିଲେ ନା। ଏଇ ଯୋଉ ଏଇ ଉପରେ ଲାଷ୍ଟ ଅଛି ବୋଧେ तो माड़ी चलो। ओ ब्रो हो गया मैं वर्षा दिन गोटे पानी रुहे तो पानी रे जाती पानी जाती वर्षा दिन जेहेतु शीत दिन है डिसेम्बर मास नवेम्बर लास्ट है डिसेम्बर मास तो सुखी आई आ बड़ दिन गोटे बहुत फिस्ट हुए बड़ दिन पाखु जानुरी लास्ट पर्यंत ये टोटाल पिकनिक स्पॉट बहुत बढ़िया जगह देखिपे केमती हो गलानी आ कथा कहते भी माने कहते बोले एनर्जी ना ओहो न गाधेले किसी असुविधा नहीं। so elegant just looking like a wow har har mahadev खग भाई ताकू ना खग भाई ताकू नुहे सी खग भाई की भल पाई ता पचे पचे चलची लुक एट दिस व्यूज ओ माय गॉड ये क्या है भाई ता ऊपर को जीवा की look at this हमें पहुंच गए चाउलभजा वाटरफॉल जो पूरा मेन जगह मैंने ये घर स्टार्ट होती बही बही जाऊँ तल पर्यंत आम पाखापाखि 2 घंटा है आसीगलु 2 घंटा लगे तो फाइनाल आम पहुंच गई आठिका जो दृश्य माय गॉड लागमा चिंग चिंग पांग एते सुंदर जगह पवने कोडी पाइबे नहीं हाँ तो वर्तमान 2 जन भारी पूरा गाधेबे तो देखा जाए बड़ हो ना बेटा ये माछटा किरा कोना कोडी कतरा पैंता ना कि पहुंचे नदी रे गोटे माछटा हुए दे ना करांडी फाइनली माछ एठी भी धर नेले सेठी कामुड़ दीथिला हाथ में एठी गुड़ कामुड़ दी ए भाई देख मु माछ धरे मो आगर माछ को गुड़ कामुड़ी पड़े गोटे अधे धरमी बाकुर गुड़ को कामुड़ी देला माछ बाकुर आई नहीं कामुड़ी को बाकुर गुड़ को कामुड़ी देला माछ तो बात ये माछ धरले ना ना आउ फाइनली ये लोकेशन देखी पारे केते मस्त अच्छी पूरा तो बर्तमान आम मैंने बाहर के पलैबा कहीं बहुत टाइम भी है तो
तो ये एंड करिए आपण मैंने केबे आसिले ये विजिट करिए आ जो मैंने आसीचंती चावल भजा चावल भुजा ना चावल भजा चावल भाजा दिस इज चावल भाजा चावल भजा आपण मैंने आसिले निहाती कमेंट मो करिए मो मो बहुत चाउଳ ଭଜା ଆସିଲେ ଏମାନେ ଗାଧେଇଲେ ଆମେ ଗାଧେଇଲେନି देखिले मजा आसला भल लगे पूरा एंटरटेनिंग है बहुत बढ़िया जगह टिके मेहनत लगे फुल एंटरटेन तो आम मैंने ये बहुत एंजॉय कलु ये बाहर खाइबू खाई भाई तक पलि जाए कहले किस करवा आम पलैबा आम बालेश्वर पलैबा टाटा टाटा गुड नाइट पुणी देखा नुआ भिडियो जय जगन्नाथ।